रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली खामनेई ने खुसूसी पैगाम में कहा है कि दुनिया के 200 से ज़ायद ममालिक में सिर्फ 10 ममालिक ऐसे हैं जो यूरेनियम की अफजूदगी की सलाहियत रखते हैं और ईरान उन 10 में शामिल है। इनमें से बाकी 9 ममालिक के पास एटम बम भी है, लेकिन ईरान वाहिद मुल्क है जिसके पास एटम बम नहीं है और न ही इसे बनाना चाहता है। मौजूदा हालात में अमरीका से मुज़ाकरात न हमारे लिए फायदा मंद है, न ही कोई नुकसान हमसे दूर रहेंगे। जब मुज़ाकरात की पेशकश धमकियों के साथ हो तो कोई बाइज़्ज़त कौम ऐसी बात को कबूल नहीं करती, घबरा जाते हैं और सामने वाले के सामने झुक जाते हैं। ये रवैया जमहूरिया इस्लामी ईरान के शायान शान नहीं।